यार गरीब गरीब फील करवाओगे क्या तुम लोग हमको? हाँ, पैसे की टेंशन मत लिया करो तुम लोग। हाँ, गरीब नहीं हूँ बेटा, गरीब नहीं हूँ, बहुत अमीर आदमी हूँ मैं। पैसा का बहुत अमीर आदमी हूँ। देखो तो ये पैसा, ये सिस्टम का सिस्टम बैठा रहा या गए थे दिहाड़ी करने बेटा, तो मजदूरी करके आया हूँ अभी सारा दिन। हाँ, गए थे पाथर फोड़ने तो ये पैसा मिल गया हमें। कितना पैसा होगा जानते हो? आज तनख्वाह मिली थी ना बेटा हमको, बहुत पैसा अपने पास। ऐसे गिनती करना स्टार्ट करो तो खत्म नहीं होंगे नोट। थूक खत्म हो जाएगा, नोट नहीं खत्म होगा, ये बात तुम समझो। थूक खत्म हो जाएगा, नोट नहीं खत्म होगा बेटा। बहुत सारा पैसा अपने पास है। ये गिनना स्टार्ट करूँ? देखो चलो गिनती करो, देखते हैं कितने लोग गिनते हो यहाँ पे। गिनोगे? हाँ, बोलो आ जाओ गिनते हैं चलो। ऐसे ऐसे गिनते हैं चलो, फटाफट ऐसे। टेढ़ा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 छप्पन 57 58 59 60 61 62 63 64 65 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 98 99 100। देखो बेटा, 50,000 रुपए। यस, पैसे की कमी नहीं है अपने पास, बहुत अमीर आदमी हूँ मैं। तो थोड़ा बहुत मजदूरी करनी पड़ती है और क्या, है ना? यस यस यस, पैसे की तो दिक्कत ही ना है बेटा। बहुत पैसा अपने पास है, बहुत पैसा। बहुत अमीर आदमी हूँ बेटा, बहुत अमीर आदमी हूँ। हाँ, और गिनती करनी बची हुई है बहुत सारी। सौ हो गया ना? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 खत्म। बताया तो तुमको, पैसा नहीं खत्म होगा, नोट खत्म हो जाएगा, मतलब थूक खत्म हो जाएगा, पैसा नहीं खत्म होगा। यस, बहुत मनी है अपने पास। हाँ, बहुत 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 ज्यादा मनी है बेटा, बहुत मनी है। या यस। एक लड़का कह रहा सर हमें पागल मत बनाइए। यार पागल तुमको क्यों बनाना है? तुम पहले से पागल हो बेटा। तुमको किसी ने बताया नहीं? तुम पहले से पागल हो, तुमको किसी ने बताया? यस, चलो, तुम पहले से पागल हो, ढेर पागल हो, थोड़ा बहुत नहीं हो, तो तुमको पागल कौन बनाएगा, है ना? हाँ सर, कैसी बातें सर करते हैं आप? मैं ऐसी बातें करता हूँ बेटा।